is Azay and you are watching Traveler Bro YouTube channel. तो गाइस अल्फा के लिए जो पीछे का ग्रेपरियल ऑर्डर किया था। सो बात ये है गाइस, ये पिछले महीने मेरा टूट गया था, बहुत गंदा लग रहा है। सो 2-3 बार मैं इसको प्लास्टिक वॉल भी किया बट नहीं रह रहा है, थोड़ा सा प्रेशर पड़ते ही ये निकल जा रहा है। ये देखिए, ये जैसे कि लास्ट वीडियो में बोला था, अभी जितने भी 2022 में निकले हुए R15 V4 and M जितने भी मॉडल्स है सबका यही प्रॉब्लम है, यही दिक्कत है, अभी यही टूट जा रहा है। ओनली सिंगल साइड का है 2000 एंड अगर बोथ साइड का गया तो आपका लगने वाला है गंदा वाला 4000 का फटका लगने वाला है। इसी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए मैंने ऑर्डर कर दिया था ग्रेपरियल। तो पहले कॉल स्टार्ट कर लेते हैं। थोड़ी देर पहले मैसेज आया आपका कुरियर आज डिलीवर नहीं हो पाएगा, 21-22 तारीख तक डिलीवरी कर दूंगा वो लोग बोल रहा था। तो इतना दिन तो मैं रुक नहीं सकता, तो इसलिए मैं खुद पिकअप करने जा रहा हूँ, क्योंकि इतना दिन तक मैं रुक नहीं सकता। तो इस तरह से अपना मोबाइल होल्डर को सेट करता हूँ मैं। उसके बाद ये अपना जो इसको ऐसे करके लगा लेना है गाइस। आफ्टर दैट मोबाइल को करेंगे यहाँ पे फिक्स। हो गया, लोकेशन ऑन कर दिया मैंने। सो यहाँ से पहले निकल लेता हूँ, आप लोगों से रास्ते में बात करूँगा। शायद और 1-2 महीने के बाद जो क्रैश गार्ड है वो भी ऑर्डर कर लूँगा। क्रैश गार्ड का प्राइस मेरे ख्याल से 4000 है, और कुछ महीनों के बाद हैंडल राइजर, फोक लाइट। अभी अल्फा में थोड़ा ग्राफिक्स भी करूँगा अभी नेक्स्ट, और 2-3 महीने के बाद। तब तक देखते हैं, आगे से यू टर्न लेना है। सो ये जो बैक पैनल ऑर्डर किया मैंने, ये किया था HD एग्जॉस्ट से। अच्छा है, उन लोगों का एक यूट्यूब चैनल भी है, तो बहुत रिसर्च किया, सब जितने भी कस्टमर्स है सबका रिस्पॉन्स अच्छा है, तो इसलिए ऑर्डर किया। एंड जो बैक पैनल का प्राइस है वो ओनली 2500 है, ज़्यादा नहीं है, मेरे को लगा था ज़्यादा है। इधर देखना पड़ेगा आसपास। ओके, मुड़ जाएंगे भाई, मुड़ने में प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, अभी यहाँ से पैदल जाएंगे, देखेंगे कहाँ पे है। भाई अमेज़न का कोरियर ऑफिस पीछे से जाना है। ऑलराइट, जल्दी जल्दी, और सबर नहीं हो रहा। वह एक कोरियर था मेरा, ज़रा चेक कीजिए ना। अमेज़न शिपिंग से शिप। हाँ अमेज़न से। हाँ अमेज़न से। एड्रेस किधर है? यही एड्रेस है, बात किया उन लोगों से। नहीं, आपका लोकेशन बेगमपेट। डिलीवरी आइटम दिखाया तो इसलिए आना पड़ा मेरे को। आज जैसे भी करके चाहिए मेरे को। ट्रैकिंग आईडी देख लीजिए। अमित, एक ट्रैकिंग आईडी दिया था, चेक करो ना। हेलो, हमारे को दिया है। ए बेटा, अरे बक्का चला। ए बब्बरडी, हेलमेट निकाल। भाई साहब, ये क्या हो गया मेरे साथ? प्रैंक खेल रहा है क्या ये अमेज़न वाले? सो अभी बात ऐसा है कि जो कुरियर बॉय डिलीवरी करने लेके गया था मेरा सामान, वो साला बोका मेरे को फ़ोन करे बिना ही कैंसिल कर दिया। फ़ोन नहीं लग रहा है ऐसा बोल रहा है अभी।
सो अभी जो भैया कुरियर लेके गया था मेरा डिलीवरी के लिए, वो बोल रहा है कि मैं फ़ोन किया आपको, आपका फ़ोन नहीं लग रहा है। भाई साहब फ़ोन काहे नहीं लगेगा, सुबह से मैं अपने मोबाइल पे ही लगा हुआ हूँ। तो वो बोला अभी भैया मैं आपको फ़ोन किया, आपका फ़ोन नहीं लग रहा है। तो फ़ोन तो नहीं आया मेरे पास, और फिर भी कोई ना, आप कहाँ पे हो अभी बोला। तो भैया बोला प्रकाश नगर में हो, तो जाके अभी पिकअप कर लेंगे वहाँ से ही। अगर मैं आज नहीं आता तो और 3-4 दिन फिर वेट करना पड़ता मेरे को। चलो फ़ोन कर लेता हूँ भाई साहब को। ओहो क्या नाम है गाइस, ये जरा एक बार चेक तो करो। हम आपके हैं कौन, हम कस्टमर है आपका भाई। यार सही नाम रखा है भाई ट्रू कलर, हम आपके हैं कौन। हाँ भैया मैं प्रकाश नगर मेट्रो स्टेशन के नीचे हूँ। नहीं इधर प्रकाश नगर से इधर थोड़ा आगे आके तो न्यूट्रल है, तो प्रकाश नगर जाने के लिए अंदर के तरफ आप कहाँ पे हो एग्जैक्ट बोलो। एक बार एक काम करो, तो मुझे व्हाट्सएप पे हाई बोल के दिखाऊंगा, तो तुम्हारे को जाता हूँ। हाँ ठीक है भैया, मैं व्हाट्सएप में आपको मैसेज कर देता हूँ। ठीक है। स्मार्ट मैन। चलो हम आपके हैं कौन को अभी व्हाट्सएप में एक मैसेज कर देते हैं। वाह वाह, ते मेरी गलिया गलिया मेरे गलिया। अजय, अरे बापा पापा इतना बड़ा कैसे लेके जाएंगे अभी इसको। मेरे को लगा सुबह आप कॉल करेंगे मेरे को, तो सुबह से वेट कर रहा था मैं, मिलता बोल के। अच्छा I got my parcel, कहाँ लगाएंगे इसको, कैसे लगाएंगे, लगाने की जगह तो नहीं है। फ्री हो, इंस्टॉल करना था कुछ, लगा देंगे भाई इधर ही। इतना दूर ले जाने से अच्छा इधर ही लगा लेंगे। जो ऑर्डर किया था वही आया बराबर। इंस्टॉलेशन के बाद देखेंगे लुक्स कैसा आ रहा है। तो जो टूट गया, इसका कुछ ना कुछ जुगाड़ करेंगे अभी, क्योंकि इसमें पैसा खर्चा नहीं करना था मेरे को, तो इसलिए ये ऑर्डर कर लिया। तो अभी
परमानेंटली ये वाला प्रॉब्लम अभी हो चुका है सॉल्व। अच्छा, आप लोगों को कैसा लग रहा है कमेंट करके बोलिए। मज़ा आ गया। भाई साहब अपना लग गया पीछे का ग्रेप रियल। ओह माय गॉड, अभी मज़ा आएगा टूरिंग करने में गाइस। सो मेरे को ये चाहिए, मतलब जो ये मैट है ना, बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ें है, बहुत दिनों से ढूंढ रहा था, तो फाइनली ऑर्डर के साथ आया था। एंड लुक्स इसका ओवरव्यू रूम जाके करेंगे नीचे। फिलहाल निकलता हूँ यहाँ से। सो गाइस फाइनली अल्फा में इंस्टॉलेशन हो चुका है मेरा पीछे का ग्रेप रियल गाइस। अगर आप में से भी कोई अगर इंस्टॉल करना चाहते हो ये वाला ग्रेप रियल मैंने जो इंस्टॉल किया, तो आपके R15 V4 या फिर VM में दोनों के लिए ये सुइटेबल है। आप ऑर्डर करके इंस्टॉल करवा सकते हो अपने बाइक में। अल्फा के ऊपर फर्स्ट मॉडिफिकेशन किया आज। आप लोगों को कैसा लगा ये मॉडिफिकेशन प्लीज़ कमेंट करके बताना। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ये वाला टूटा था, ये नया लगाऊंगा बोल के सोच रहा था, बट इसमें पैसा इन्वेस्ट करने से अच्छा है मैं इसमें कर दिया। एंड अभी उसमें जो टूटा हुआ है उसमें फेविक्विक लगा के इसको सेट कर दूँगा। बाकी यही है, अच्छी तरह से मैं एक सिनेमेटिक शॉट लेने को ट्राई करूँगा, अगर ले पाया तो दिखा दूँगा। बाकी मज़ा आ रहा है गाइस।